नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो आप भी बिहार विधान परिषद के द्वारा जो एग्जाम लिया गया था निम्न वर्गीय लिपिक और डेटा एंट्री ऑपरेटर का, उसका परीक्षा का परिणाम जो है प्रथम चरण का वो घोषित कर दिया गया है। तो आइए चलिए देख लेते हैं परीक्षा का परिणाम, कट ऑफ क्या रहा और क्या। तो अभी मैं बिहार विधान परिषद की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ। तो यहाँ पे आप राइट साइड में देख रहे होंगे आवश्यक सूचना। इसमें जो है ये सूचना मतलब परीक्षा का परिणाम जो है वो प्रकाशित किया गया है। तो इसमें पहले हम लोग देख लेते हैं निम्न वर्गीय लिपिक के रिजल्ट को देख लेते हैं। उसके बाद फिर हम लोग डेटा एंट्री ऑपरेटर का भी पीडीएफ में खोल लेता हूँ। उसका इसका जो सेकंड स्टेज होगा वो कब होगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। इसमें वो भी सूचना दे दी गई है। तो आइए चलिए देख लेते हैं। तो ये जो है निम्न वर्गीय लिपिक के कुल 9 रिक्त पदों पे भर्ती हेतु, सीधी भर्ती हेतु जो है एग्जाम लिया गया था 24/9/2023 को। इस परीक्षा के आधार पर जो है वो अगले चरण की हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट यानी कि कंप्यूटर आधारित जांच परीक्षा जो होगी और एमएस ऑफिस वर्ड प्रोसेसिंग की जांच परीक्षा हेतु कोटिवार रिक्तियों के आलोक में सफल अभ्यर्थियों का रोल नंबर वाइज जो है वह परीक्षा फल घोषित किया गया है। तो इसमें इस परीक्षा फल में जो है कुल 329 परीक्षार्थियों को सफल घोषित किया गया है। तो आइए चलिए देख लेते हैं इसमें कट ऑफ इन्होंने बताया नहीं बताया, कट ऑफ तो शायद नहीं बताया है। बाकी अगर आपने एग्जाम दिया हुआ तो अपना रोल नंबर जो इस पीडीएफ में देख सकते हैं। इसके अलावा आइए चलिए देख लेते हैं अब डेटा एंट्री ऑपरेटर। तो डेटा एंट्री ऑपरेटर के कुल 40 पदों के लिए जो है परीक्षा ली गई थी 24/9/2023 को। इसमें भी जो है नेक्स्ट स्टेज में आपका हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग होगा और एमएस ऑफिस वर्ड प्रोसेसिंग की जांच परीक्षा होगी, जिसमें कि आपको मतलब आपके एमएस ऑफिस के नॉलेज को और टाइपिंग टेस्ट हिंदी और अंग्रेजी की जांच की जाएगी। तो इसमें कुल 1771 लोगों को सफल घोषित किया गया है। तो अगर आपने एग्जाम दिया हो तो ये यहाँ से इसके ऑफिशियल वेबसाइट से पीडीएफ डाउनलोड करके अपना रोल नंबर जो इसमें देख सकते हैं। इसके अलावा आइए चलिए देख लेते हैं जो सेकंड स्टेज एग्जाम होगा वो कब होगा। तो उसकी भी सूचना दे दी गई है। तो ये चलिए हम लोग देख लेते हैं ये आवश्यक सूचना। तो ये जो है ये आज का ही नोटिस है, दिनांक 27/10 का। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें बताया गया है कि जो विज्ञापन संख्या 2/2023 था उसके आलोक में निम्न वर्गीय लिपिक और डेटा एंट्री ऑपरेटर के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु 24/9/2023 को हुई प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है, मतलब जिनका रिजल्ट हो गया है, कि बिहार विधान परिषद सचिवालय के विज्ञापन संख्या 2/2023 के अंतर्गत द्वितीय चरण की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन परीक्षा यानी कि हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट तथा एमएस ऑफिस वर्ड प्रोसेसिंग जांच परीक्षा का आयोजन डेटा एंट्री ऑपरेटर के पद हेतु दिनांक 8 नवंबर 2023 को तथा निम्न वर्गीय लिपिक के पद हेतु 9 नवंबर 2023 को पटना स्थित केंद्र पर आयोजित किया जाएगा। यानी कि डेटा एंट्री ऑपरेटर जो है उनका 8 नवंबर को और निम्न वर्गीय लिपिक के पद के लिए 9 नवंबर को एग्जाम होना है। और उक्त इस परीक्षा का एडमिट कार्ड जो होगा वो आपको बिहार विधान परिषद, ये जो वेबसाइट है www.biharvidhanparishad.gov.in पर आपको मिल जाएगा। तो डेटा एंट्री ऑपरेटर का जो एडमिट कार्ड है वो दिनांक 31/10 को 6 बजे अपराह्न यानी कि आफ्टरनून से और निम्न वर्गीय लिपिक के पद के लिए दिनांक 1 नवंबर को 6 बजे अपराह्न के शाम में 6 बजे से उपलब्ध रहेगा। तो आप अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड के द्वारा लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड जो वो डाउनलोड कर सकते हैं और संबंधित अभ्यर्थियों को इसकी सूचना आवेदन में अंकित मोबाइल नंबर और ईमेल पर दी गई है। उपरोक्त परीक्षा जो होगी ये आपका रेमिंगटन कृतिदेव 010 पर लिया जाएगा और डाक द्वारा जो है सफल अभ्यर्थियों को इसकी सूचना नहीं दी जाएगी। जो आपका रजिस्टर्ड मेल आईडी है और आपका फोन नंबर है, फोन पे एसएमएस के माध्यम से और मेल पे तो मेल के माध्यम से आपको सूचित कर दिया जाएगा या फिर जिनका रिजल्ट हुआ है उनको कर भी दिया गया होगा। इसके अलावा जो इसमें मुख्य बात है कि भविष्य में आवश्यकता पड़ने पर संदर्भ हेतु परीक्षार्थी प्रवेश पत्र की
प्रति अलग से अपने पास रखेंगे, यानी कि अगर आप एडमिट कार्ड जब भी आए आपका तो उसके दो दो कॉपी प्रिंट करेंगे। एक कॉपी अपने पास भविष्य के उपयोग के लिए रख सकते हैं, बाकी जो आप एग्जाम सेंटर पे जो एडमिट कार्ड लेके जाएंगे वो आपको परीक्षा समाप्ति के पश्चात प्रवेश पत्र परीक्षार्थियों से जमा करा दिया जाएगा, यानी कि वो वहाँ पे सेंटर पे ले लिया जाएगा आपसे। और परीक्षार्थी जो है परीक्षा केंद्र पर पहचान पत्र, जिससे उसकी पहचान स्थापित किया जा सके, जैसे कि आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड यानी कि मतदाता पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड, पासपोर्ट, ये सब लेके आप जा सकते हैं। प्रवेश पत्र एवं पहचान पत्र मूल प्रति में, ये नहीं फोटो कॉपी लेके नहीं जाना, मतलब उसके बिना आपको परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं मिलेगा। पहचान पत्र की छाया प्रति मान्य नहीं होगी, यानी कि फोटो कॉपी मान्य नहीं होगी। परीक्षार्थी परीक्षा के निर्धारित समय से 120 मिनट पूर्व परीक्षा केंद्र पहुंचेंगे, यानी कि 2 घंटे पहले आपको परीक्षा केंद्र पे पहुंचना है। परीक्षा केंद्र के गेट बंद होने की निर्धारित समय सीमा के बाद परीक्षार्थी को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। परीक्षा केंद्र में घड़ी, पुस्तक, कागज के टुकड़े, पत्रिकाएं, लॉग टेबल, इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स तथा मोबाइल फोन, ब्लूटूथ डिवाइस, हेडफोन, पेन, बटन होल कैमरा, स्कैनर, कैलकुलेटर, स्टोरेज डिवाइस, डिजिटल डायरी आदि लाना सख्त वर्जित है। यदि ऐसी कोई सामग्री अभ्यर्थी के पास पाई जाती है तो उसकी अभ्यर्थता रद्द की जाएगी। ये तो नॉर्मल जो हर एग्जाम में होता है वो तो आपको पता ही होगा। परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र पर तलाशी की प्रक्रिया से गुजरना होगा। परीक्षार्थी अपनी उपस्थिति बायोमेट्रिक मशीन में दर्ज करेंगे, अन्यथा उन्हें अनुपस्थित माना जाएगा, यानी कि आपको बायोमेट्रिक अटेंडेंस देना है वहाँ पे, अगर नहीं देंगे तो अनुपस्थित माना जाएगा। बाकी ये नॉर्मल वो है, आप मतलब इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि हर एग्जाम में होता है कि शिक्षक की अनुमति प्राप्त किए बिना बाहर नहीं जा सकते हैं आप। उन मतलब उस जाते हैं तो उन्हें पुनः प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। यदि किसी तकनीकी खराबी या किसी अन्य कारणवश परीक्षा विलंब से शुरू होती है या बीच में बाधित हो जाती है तो अभ्यर्थियों को परीक्षा पदाधिकारी द्वारा दिए जाने वाले अनुदेशों का अनुसरण करना अनिवार्य होगा। उन्हें समस्या का उपयुक्त समाधान होने तक धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करनी पड़ सकती है। परीक्षा के लिए उपस्थित होने पर परीक्षार्थी संबंधित पदाधिकारी द्वारा दिए गए सभी अनुदेशों का सख्ती से अनुपालन करेंगे। यदि कोई परीक्षार्थी केंद्र पर शांति भंग करते हुए पाए जाते हैं तो उन्हें उनकी अभ्यर्थता जो है वो तत्काल निरस्त कर दी जाएगी तथा उनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ये तो हर एग्जाम में होता है। और ये जो है ये blcsrecruitment@gmail.com पर परीक्षा की तिथि से एक दिन पूर्व तक ईमेल भेजकर परीक्षा से संबंधित जानकारी प्राप्त की जा सकती है। यदि आपको कोई डाउट हो तो इस मेल आईडी पे एक दिन पहले तक मेल भेज कर आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी परिस्थिति में परीक्षा की तिथि और समय बदलने का अनुरोध जो है वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। परीक्षा केंद्र पर आने जाने हेतु कोई भी व्यय देन नहीं होगा, यानी कोई भी खर्चा एटीए जो है वो आपको नहीं मिलेगा। इसके अलावा कोई भी सरकारी अथवा गैर सरकारी, ये तो मतलब कि वो है आपका कि कोई भी व्यक्ति अगर आपको नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी का प्रयास करता है तो उसकी सूचना आप इस नंबर पर दे सकते हैं। तो ये जानकारी आपसे शेयर करनी थी। तो आपका एग्जाम जो है एक बार मैं फिर से बता दूं, डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 8 नवंबर 2023 को और निम्न वर्गीय लिपिक के लिए 9 नवंबर 2023 को होगा, जिसका कि एडमिट कार्ड जो होगा डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 31/10 को आ जाएगा, यानी कि आज से 3 दिन के बाद। और निम्न वर्गीय लिपिक के लिए 1 नवंबर को आएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और इसी तरह की नई नई जानकारी आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद।